हरित की कफ और वात दोष दोनों को कम करती है। जिन लोगों को कफ बना रहता है और खांसी आती रहती है, ये उसको भी कम करती है। जिन लोगों को अस्थमा है, इससे उनको भी राहत मिलती है। इन सब के लिए आप 1 चम्मच हरित के चूर्ण और पिपली चूर्ण को आधा चम्मच शहद में मिलाकर ले सकते हैं। जिन लोगों को खून की कमी रहती है, जिनको हार्ट से रिलेटेड कोई भी समस्या है या फिर आपको त्वचा से संबंधित कोई भी विकार है, तो उसमें भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको काफी लंबे समय से अंदरूनी फीवर रहता है, बॉडी में कहीं पर सूजन रहती है, तो उसमें भी आप इसका सेवन कर सकते हैं।